घर खाली था तो आज पहली बार खुद से चिकन बनाने की हिम्मत कर ली। आज घर पे कोई नहीं था तो सोचा क्यों ना आज खुद से चिकन बना लिया जाए। मार्केट से चिकन आया, घर आके अच्छे से धोया, कुकर में थोड़ा तेल डाला, गर्म होते ही प्याज डाला और हल्का सुनहरा होने तक भून लिया। फिर अदरक लहसुन डाला, नमक हल्दी मिर्च मसाला मिलाया। मसाला जब तक तेल छोड़ने लगा तभी चिकन डाल दिया, अच्छे से चलाकर ढक दिया, धीमी आंच पर पकने दिया। थोड़ी देर बाद ढक्कन खोला, खुशबू बता रही थी आज कुछ सही बन रहा है। आखिर में थोड़ा पानी डाला, ग्रेवी तैयार हुई और फिर हम थाली में निकाल कर पहला बाइट लिए और सच में मजा आ गया। घर खाली था लेकिन खाना और दिन दोनों यादगार बन गया। अगर ऐसे रियल कुकिंग डेली लाइफ ब्लॉग्स पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो।